Should रोहित शर्मा बी ट्राइड एज एन ओपनर इन टेस्ट मैच क्रिकेट? करना तो नहीं चाहिए वैसे लॉजिकली, क्योंकि जिसका काम उसी को साजे। और अगर आपके घर में लाइट चली जाए तो आप इलेक्ट्रीशियन को बुलाते हैं, प्लम्बर को थोड़ी ना बुलाते हैं। लेकिन अब एक्स्ट्राऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस में ऑल्सो लीड टू एक्स्ट्राऑर्डिनरी मेजर्स। अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज?